विद्यार्थी मित्रों आ वीडियो में आपने गुड विधेय नो विकलित केवी रीते शोधाय ते विषय चर्चा करीशुं। सौथी पहला तो गुड विधेय एटले शुं ए जाणवुं जरूरी छे। समझो आपनी पासे बे समीकरण छे, आ रीते समीकरण y ने आ रीते लखाय x माइनस साइन x, y इक्वल टू x माइनस साइन x, एटले के y ने x ना स्पष्ट विधेय तरीके दर्शाई सकाय। એટલે y ने सूत्र में करता बनाई सकाय, एक बाजू y वाळो पर आखो मतलब y एकला छे અને બીજી સાઈડ બધા x પર, એટલે કે y equal to f of x સ્વરૂપ મળ્યું। અત્યાર સુધી આપણે આ પ્રકારના વિધેયના વિકલન શીખ્યા। હવે ધારો કે આની વાત કરીએ તો આ સમીકરણમાં y ને x સ્વરૂપે સ્પષ્ટ રીતે ના લખી શકાય। તમે અહીંયા y બરાબર લખવા જશો તો શું થશે, આ રીતે થશે। તો y તો પદ અહીંયા પણ છે અને અહીંયા પણ છે, y ने x ना स्पष्ट विधेय तरीके रजू करी सकाय तेम नथी। तो आवो विधेय कहेवाय गुड विधेय। इम्प्लिसिट फंक्शन बराबर छे, आनु विकलन आपणे जोवानुं छे। धारो के एक एक्जाम्पल लईए के x स्क्वेर प्लस y स्क्वेर इज इक्वल टू 4, तो dy बाय dx शोधो। हवे अहींया y ने x ना विधेय स्वरूपे लखी सकाय छे आ रीते, y स्क्वेर इक्वल टू 4 माइनस x स्क्वेर, तो y इक्वल टू रूट 4 माइनस x स्क्वेर, आ रीते लखी सकाय छे। एटले अहींथी dy बाय dx तमने मळे, पण आपणे हवे y ने सूत्रमां करता बनावीशुं ने। कोई पण समीकरण आप्युं होय तमने ए गुड विधेय तरीके होय के ना होय एनुं विकलन करवुं होय तो आपणे हवे बीजी मेथडनो उपयोग करीशुं। मतलब जे आपणुं समीकरण छे x स्क्वेर प्लस y स्क्वेर इक्वल टू 4, आ समीकरणनुं x सापेक्ष विकलन करीशुं डायरेक्ट। x सापेक्ष विकलन કરી છે એટલે બંને સાઈડ x સાપેક્ષ વિકલન થાય આ રીતે। x સ્ક્વેર વિકલન 2x, y સ્ક્વેર નું વિકલન x સાપેક્ષ છે, x સ્ક્વેર નું વિકલન x સાપેક્ષ 2x, y સ્ક્વેર નું તો પેલા ઘાતનું એટલે 2y અને જે y નું બાકી રહ્યું। અહીંયા પણ એ જ નિયમ હતો, x સ્ક્વેર નું વિકલન 2x અને x નું ડેરિવેટિવ બાકી હોય એટલે 1, 2x into 1 તો 2x, પણ અહીંયા શું થાય છે y સ્ક્વેર નું વિકલન x સાપેક્ષ એટલે પેલા ઘાત નું એટલે કે 2y અને જે 18 y નું વિકલન બાકી રહ્યું x સાપેક્ષ એટલે કે dy / dx, અને રાઈટ સાઈડ છે 4, 4 નું થશે 0। આપણે શોધવા છે dy / dx, તો dy / dx આ પદમાં છે એટલે કે 2y dy / dx is equal to minus 2x, તો dy / dx થયા 2 2 કેન્સલ, માઇનસ નિશાની x / y, આપો આન્સર। એટલે કે મેં y ને સૂત્રમાં કરતા બનાવ્યા નથી, ડાયરેક્ટ ડેરિવેટિવ કર્યું અને પછી dy / dx ને સૂત્રમાં કરતા બનાવીશું બરાબર છે। એટલે આ રીતે આપણે કુલ વિધેયનું વિકલન શોધી શકીએ। બે એક્ઝામ્પલ થી સમજ્યા ને, y પ્લસ સાઈન y ઇક્વલ ટુ કોસ x, તો dy / dx મેળવો। સમજો ફરી y નું વિકલન x સાપેક્ષ કરીએ તો dy / dx મળે, x નું વિકલન x સાપેક્ષ કરીએ તો આન્સર શું મળશે, 1। આ ધ્યાન રાખજો,
एक्स स्क्वायर नु विकलन एक्स सापेक्ष तो टू एक्स वाई स्क्वायर नु विकलन एक्स सापेक्ष तो टू वाई वाई नु बाकी रहेशे डीवाय बाय डीएक्स बराबर छे। बन्ने बाजू एक्स सापेक्ष विकलन लेता देखिए डी बाय डी एक्स वाई प्लस साइन वाय इक्वल टू डी बाय डी एक्स कॉस एक्स पहला वाई नु डेरिवेटिव એટલે ડી વાય બાય ડી એક્સ પ્લસ સાઇન નું ડેરિવેટિવ કોસ અને જે વાય નું ડેરિવેટિવ બાકી રહ્યું ડી વાય બાય ડી એક્સ સાઇન એક્સ નું કોસ એક્સ અને સાઇન વાય નું કોસ વાય ઇન્ટુ સાંકળ નું નિયમ લાગે ઇન્ટુ વાય નું ડી વાય બાય ડી એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ કોસ એક્સ નું માઇનસ સાઇન એક્સ બરાબર છે। चलो डीवाई बाय डीएक्स शोधवा छे डीवाई बाय डीएक्स आ बे पद मां छे समझो એટલે डीवाई बाय डीएक्स ने कॉमन લઈશું 1 प्लस cos इक्वल टू माइनस sin x तो डीवाई बाय डीएक्स શું થશે माइनस sin x अपॉन 1 प्लस cos आप आंसर एग्जाम्पल 2x प्लस 3y इक्वल टू साइन एक्स तो डीवाय बाय डीएक्स मिलो तो बनने बाजू x सापेक्ष विकलन लेता डी बाय डीएक्स 2x प्लस 3y इक्वल टू डी बाय डीएक्स ऑफ साइन एक्स डी बाय डीएक्स ऑफ 2x तो 2 અને x નું ડેરિવેટિવ 1 x નું ડેરિવેટિવ x સાપેક્ષ એટલે 1 3y નું x સાપેક્ષ ડેરિવેટિવ એટલે 3 તો કોન્સ્ટન્ટ છે અને y નું શું થશે dy / dx sin x નું ડેરિવેટિવ x સાપેક્ષ cos x dy / dx ઓર ઉપર અહીં એકલું જ છે એટલે 3 into dy / dx is equal to right side છે cos x અને 2 into 1 2 राइट साइड से माइनस टू तो डीवाई बाय डी एक्स शू थे कॉस एक्स माइनस टू अपॉन थ्री बराबर छे। आ एक्साम्पल जुओ ए एक्स प्लस बी वाई स्क्वेर इक्वल टू कॉस वाय तो डीवाई बाय डी एक्स मिलो बंने बाजू एक्स सापेक्ष विकलन लेता बराबर से डी बाय डी एक्स ऑफ ए एक्स आ समीकरण में चल क्या क्या तो एक्स और वाई एक्स और वाई से बधु ज कॉन्स्टंट कहवा એટલે એ અહીં અચળ છે x નું ડેરિવેટિવ x સાપેક્ષ 1 પ્લસ b અચળ છે અહીંયા સરવાળાનો નિયમ by² નું ડેરિવેટિવ b અચળ છે તો y² નું ડેરિવેટિવ કરવું પડે આને પહેલા આમ લખીએ डी बाय डी एक्स ऑफ ए एक्स डी बाय डी एक्स ऑफ डी वाई स्क्वेर बने अलग अलग डेरिवेटिव डी बाय डी एक्स ऑफ कॉस वाय अहीं ए अचर छे तो एक्स नु डेरिवेटिव 1 प्लस बी अचर छे वाई स्क्वेर नु डेरिवेटिव एक्स सापेक्ष 2y इंटू डी वाय बाय डी एक्स इज इक्वल टू कॉस वाय नु डेरिवेटिव माइनस साइन वाय into y નું ડેરિવેટિવ dy / dx બરાબર અહીંયા બે જગ્યાએ dy / dx છે એટલે બંને પદને ભેગા કરીશું તો 2by into dy / dx plus sin y into dy / dx આ નામ લીધા છે અને a ને રાઈટ સાઈડ લઈ લીધું માઇનસ a તો dy / dx કોમન 2by plus sin y is equal to minus a માટે dy / dx શું થશે માઇનસ a upon આ પદ આવશે છેદમાં 2by plus sin y બરાબર છે। ચલો અહીંયા dy / dx શોધવા છે બંને બાજુ x સાપેક્ષ વિકલન કરીશું
x y डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स नो डेरिवेटिव डी बाय डी एक्स ऑफ एक्स बराबर है। चलो एक्स और वाई बने चल कहवा गुणाकार नो नियम लागे एक्स देवा दईसू वाई नो डेरिवेटिव डी वाई बाय डी एक्स प्लस वाई रेवा दईसू एक्स नो डेरिवेटिव एक्स आप एक्स वन माइनस साइन एक्स नो डेरिवेटिव एक्स आप एक्स कॉस एक्स एक्स नो डेरिवेटिव एक्स आप एक्स वन डीवाय बाय डीएक्स ऑलरेडी एक पद है एक्स इंटू डीवाय बाय डीएक्स इज इक्वल टू वन पी प्लस कॉस एक्स वाई है राइट साइड जैसे माइनस वन तो डीवाय बाय डीएक्स थे वन प्लस कॉस एक्स माइनस वाय अपॉन एक्स अहद राइट। नेक्स्ट एक्साम्पल एक्स स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू हंड्रेड तो डी वाई बाय डी एक्स मिलो बने साइड डी बाय डी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर नो डेरिवेटिव प्लस एक्स वाई नो डेरिवेटिव प्लस वाई स्क्वायर नो डेरिवेटिव इज इक्वल टू डी बाय डी एक्स हंड्रेड एक्स का नो डेरिवेटिव टू एक्स एक्स और वाई गुणाकार में चले गुणाकार नो नियम लगे एक्स लेवा दीदा वाई नो डेरिवेटिव डी बाय डी एक्स प्लस वाई लेवा दीदा एक्स नो डेरिवेटिव वन प्लस वाई स्क्वायर नो डेरिवेटिव टू वाई इंटू वाई नो डब्लू डीवाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू हंड्रेड अचल है हंड्रेड नो डेरिवेटिव जीरो डीवाई बाय डी एक्स वाला बे पद है बने पद में डीवाई बाय डी एक्स ने कॉमन लीए अंदर जैसे x प्लस टू वाई इज इक्वल टू टू एक्स और y एने राइट साइड लीजिए एने माइनस टू एक्स माइनस वाई तो डीवाय बाय डी एक्स मिली गया अंकि माइनस कॉमन ले टू एक्स प्लस वाई अपॉन आ छेद में आवशे एक्स प्लस टू वाई बराबर। बीजो एक एक्जाम्पल जो एक्स क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर वाई प्लस एक्स वाई स्क्वायर प्लस वाई क्यूब इज इक्वल टू एटी वन तो डीवाय बाय डी एक्स होते बने बाजू एक्स आप एक्स कितना लेता डी बाय डी एक्स ऑफ एक्स क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर वाई प्लस एक्स वाई स्क्वायर प्लस वाई क्यूब इज इक्वल टू डी बाय डी एक्स ऑफ एटी वन एक्स क्यूब नो डेरिवेटिव प्लस डी बाय डी एक्स एक्स स्क्वायर वाई प्लस डी बाय डी एक्स एक्स वाई स्क्वायर प्लस डी बाय डी एक्स वाई क्यूब इक्वल टू एटी वन नो बाय डी एक्स जीरो एक्स क्यूब नो डेरिवेटिव थ्री एक्स स्क्वायर वही गुणाकार नो नियम लगे एक्स स्क्वायर रेवा दीदा वाई नो डेरिवेटिव डीवाय बाय डी एक्स प्लस वाई रेवा दीदा एक्स स्क्वायर नो डेरिवेटिव टू एक्स एक्स इंटू वाई स्क्वायर फरी गुणाकार नो नियम एक्स रेवा दीदा वाई स्क्वायर नो डेरिवेटिव टू वाई अने वाई नो बाकी रह्यु डीवाय बाय डी एक्स प्लस वाई स्क्वायर रेवा दीदा एक्स नो डेरिवेटिव वन प्लस वाई क्यूब नो डेरिवेटिव थ्री वाई स्क्वायर वाई नु बाकी रहो डीवाय बाय डी एक्स इज इक्वल टू जीरो डीवाय बाय डी एक्स वाला अपने पास टोटल के पद है त्रण पद है त्रण में से डीवाय बाय डी एक्स कॉमन लीए अहीं रहा एक्स स्क्वायर प्लस अहीं रहा टू एक्स वाई प्लस अहीं रहा थ्री वाई स्क्वायर इज इक्वल टू जो बाकी पद है त्रण एने लगे जमणी बाजू माइनस थ्री एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स वाई माइनस वाई स्क्वायर तो डीवाय बाय डी एक्स अपन माइनस माइनस निशानी कॉमन रहे थ्री एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर छेद एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स वाई प्लस थ्री वाई स्क्वायर बराबर आ गुड विधेय विकलन है गुड विधेय विकलन शोधवा माटे नी मैं एक शोर्ट मेथड गुजसेट वाला पाठ में आपेली छे बराबर जे गुजसेट ना वीडियो बनाया छे एमां पार्ट टू जोवानो आ चेप्टर नो तो एमां तो ए गुजसेट वाला जे पाठ छे एमां गुड विधेय विकलन शोर्ट मेथड थी पण आपेलू छे ए शोर्ट मेथड मात्र एमसीक्यू माटे छे याद राखजो एमसीक्यू वगर तमे
ए मेथड नो उपयोग ना करी सको बराबर એટલે એ મેથડ માત્ર એમસીક્યુ માટે જ છે થિયરી પાર્ટ માટે નથી એનું ખાસ ધ્યાન રાખજો બીજો એક એક્ઝામ્પલ જોઈશું sin square y plus cos x y plus k equal to 0 તો dy by dx મેળવો k અચળ છે બરાબર તો બંને સાઈડ x સાપેક્ષ વિકલન d by dx sin square y plus d by dx cos xy plus d by dx k બરાબર અલગ અલગ પદનું ડેરિવેટિવ જીરો નું ડેરિવેટિવ x સાપેક્ષ જીરો ચલો sin square y નું ડેરિવેટિવ પહેલા 2 sin y બરાબર ઘાતનું થઈ ગયું હવે sin નું બાકી રહ્યું sin નું cos y પછી y નું રહ્યું dy by dx plus cos નું ડેરિવેટિવ માઈનસ sin બરાબર છે અને xy નું ડેરિવેટિવ બાકી રહ્યું એટલે dy by dx ઓફ xy આગળના પદ નું લખીશું k નું ડેરિવેટિવ 0 is equal to 0 k અચળ છે એટલા માટે 2 sin y cos y એટલે sin 2y લખાશે માઈનસ sin into x sin xy into d by dx of xy એટલે અહીંયા ગુણાકારનો નિયમ લાગશે x રહેવા દઈશું y નું ડેરિવેટિવ dy by dx પ્લસ y રહેવા દઈશું x નું ડેરિવેટિવ 1 is equal to 0 વિસ્તરણ આપી દઈએ sin 2y into dy by dx minus x into sin xy into dy by dx माइनस प्लस तो माइनस y इंटू वन के y इंटू साइन एक्स इज इक्वल टू जीरो dy by dx वाला बे पद छे बन्ने माथी dy by dx कॉमन शू रह्यु साइन टू y माइनस x इंटू साइन एक्स वाय अने राइट साइड लेजे तो प्लस थशे y इंटू साइन एक्स તો આપણો ફાઇનલ આન્સર શું થયો dy by dx is equal to y into sin xy upon આ પદ આપણું ક્યાં આવશે છેદમાં એટલે sin 2y minus x into sin xy બરાબર છે આપણો આન્સર ઓકે નેક્સ્ટ એક્ઝામ્પલ જોઈશું sin square x plus cos square y is equal to 1 તો dy by dx લો બરાબર બંને બાજુ x સાપેક્ષ વિકલન લેતા sin square x નું ડેરિવેટિવ પહેલા પછી plus cos square y નું ડેરિવેટિવ 1 નું ડેરિવેટિવ 0 sin square x નું ડેરિવેટિવ 2 sin x નું રહ્યું cos x cos square y derivative 2 cos y નું રહ્યું માઈનસ sin y બ્રેકેટમાં લખ્યું અને જે y નું રહ્યું into dy by dx is equal to 0 બરાબર છે તો 2 sin x into cos x plus minus minus પેલી બાજુ જશે તો plus 2 cos y into sin y into dy by dx તો છેલ્લે dy by dx શું થશે આ પદ તો છે જ 2 sin x into cos x અને આને છેદમાં મૂકીશું 2 cos y into sin y તો છેલ્લે આન્સર શું મળ્યો આ સૂત્ર છે sin 2x નું અને આ છે sin 2y sin 2x upon sin 2y ફાઇનલ આન્સર રાઈટ સેલ્ફ પ્રેક્ટિસ માટે અહીંયા 6 એક્ઝામ્પલ લખ્યા છે એ તમારે જોવાના રહેશે બરાબર છે